श्री विठलनाथ जी ने कहू कि आज ते श्री ठाकुर जी सेवा करो बालक श्री विठलनाथ जी स्नेह भरी दृष्टि थी श्री वल्लभ सा गर्दन हलावी ने मुखिया जी ने कहूँ अब हमारे लाल जी सेवा करेंगे मुखिया जी स्नेह हाथ आग ने कहू कि आओ भीतर आ जाओ सामग्री रखी है इसे आप श्री ठाकुर जी के सामने पधरा दो श्री जी तो द्वार नी बहार ज उभा रहा मुखिया जी और श्री महाप्रभु जी जोता रहा अने स्नेह थी पूछियो के आप अंदर केम नथी आवी रहा श्री विठलनाथ जी पिताश्री ने कहू हम ऐसे नहीं जाएंगे महाप्रभु जी ने पूछा कैसे जाओगे तो विठलनाथ जी बोले मुखिया जी से कहो हमारे पांवों को जल से धुलवा दे मंदिर में कहीं बिना पांव धोए जाया जाता है क्या श्री विठलनाथ जी ने आवाज श्रवण करी। श्री महाप्रभु जी बनने ने मुखिया जी बने चकित रह गया त्यांशी गोपीनाथ जी आया तम हस्त में पुष्प था आने कहू के गोविंद कुंड से ये पुष्प लाया हूँ श्री विठलनाथ जी गोपीनाथ जी ने गड़े लागी गया कहवा लग दादा तुम सचमुच बड़े हो मुझे तो ध्यान ही नहीं रहा कि श्री ठाकुर जी के सन्मुख कभी खाली हाथ नहीं जाना चाहिए आपने मेरी भूल सुधार दी अब दोनों मिलकर श्री ठाकुर जी को फूल अर्पित करेंगे आओ आप भी पांव धो लो बने भाइयों पांव धोया पी भीतर श्री ठाकुर जी ने सन्मुख चौकी पर फूल सजावी दीदा તે સમયે અચ્યુતદાસજી રામદાસજી કુંભનદાસજી વિષ્ણુદાસ છીપા અન્ય સેવકો આ સુંદર દ્રશ્ય જોઈ મનમાં પ્રસન્ન થઈ ગયા શ્રી વિઠ્ઠલનાથજી હાથ જોડી શ્રીનાથજીની ઓર ઊભા રહી ગયા મુખ પર મુસ્કાન હતી નેત્રમાં ચપલતા અને શ્રીનાથજીને સંબોધન કરીને કહેવા લાગ્યા હે કૃપાલુ આ ફૂલ દાઉભૈયા લાવ્યા છે दाऊ मेरे बड़े भैया है आपके बड़े भैया का नाम भी दाहू है दाहू ही है ना इन फूलों को आप अंगीकार कर लेना अभी हम छोटे हैं तो आपकी इतनी ही सेवा कर सकते हैं अने पी श्रीनाथ जी ने दंडवत करी मंदिर बाहर आया कुमनदास जी इतना बधा भाव विभो थी गया दृश्य जोई ने अने शिव બાલશ્રી વિઠ્ઠલનાથજીને પોતાના કંધા પર ઉઠાવીને નૃત્ય કરવા લાગ્યા